हाँ गाइस, आप देख सकते हैं ये पल्सर 220 का ये फुल इंजन खुला हुआ है, जिसमें ये पिस्टन पूरा सीज कर गया है, पूरा दाग हो गया, बिगिन लाल हो गया है। ये पूरा इंजन है, ये इधर बॉक्स, ये पूरा पार्ट्स रखा हुआ है। और ये पिस्टन पूरा सीज हो गया, सिलेंडर भी पूरा दाग हो गया, सिलेंडर नया लगा है। ये भेल भी दोनों टेढ़ा हो गया था, भेल भी दोनों नया लगा है।